दोस्तों ये वॉशिंग मशीन है और इसका जो ड्रायर है वो बहुत ही ज़्यादा भयानक आवाज़ दे रहा है, यानी इतनी दिल दहलाने वाली आवाज़ है कि बहुत ज़्यादा इसकी आवाज़ निकल रही है। तो इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि इसको किस तरह से ठीक किया जाता है और इसकी आवाज़ जो है वो कैसे बंद की जाती है, यानी इसमें एक ऐसा परमानेंट सॉल्यूशन बताएंगे जिससे कि हमेशा के लिए ये आवाज़ बंद हो जाएगी। तो देखिए इसे नीचे से खोलना होता है, खोलने के बाद इस मोटर को हमें बाहर निकालना होता है। देखिए यहाँ से मैंने इसे बाहर निकाल लिया है। ठीक इसी तरह से इसको बाहर निकालना है और यहाँ से सभी इसके जो कपलर वगैरह हैं वो हटाने के बाद इसकी जो प्लेट्स हैं वो भी हटा लेंगे। और ठीक यहीं पर देखिए ये पीवीसी पेपर लगा हुआ है जिससे कि यहाँ पर पानी इसके अंदर नहीं जाएगा। तो अब देखिए यहाँ पर जो इसका ये ऊपर वाला बुश है ये बिल्कुल सूख चुका है। इसे निकालने के लिए हमें यहाँ से इसके लॉक खोलने होते हैं और लॉक खोलने के बाद ये बाहर निकल आता है, देखिए इस तरह से। तो इसके बाद हम इसकी नम्रता बदल देंगे। अब मैंने इसकी पूरी वीडियो बनाई है, अगर आपको पूरी वीडियो देखनी और समझना है तो टाइटल के ऊपर क्लिक करें।